सद्गुरुवे नमः। सर्वे संतु निरामया सर्वे सुखिन भवन्तु। सभी निरोग रहें और सुखी रहें। सुखी तभी रहेंगे जब निरोग रहेंगे, और निरोगता और दीर्घावस्था और आरोग्यता को दृढ़ करने के लिए मैं भैंसत जतनावली आयुर्वेद ग्रंथ से देश दुनिया का सेवा ज्ञान से और चिकित्सा सेवा से निरंतर 50 वर्षों से करते आ रहा हूँ, और परमार्थ के भाव से मैं ज्ञान आपको दे रहा हूँ। क्यों? बहुत से सज्जन दूध मांगते हैं, लेकिन मैं तो आपको गाय ही दे रहा हूँ। अर्थात दवा की ज़रूरत क्या है, आपको तो मैं पूरा ज्ञान ही दे देते हैं, और वह ज्ञान केवल जो है समझ बूझ करके आत्मज्ञान से आलस को त्याग करके अमल करें। क्योंकि इसलिए कि भैंसत जतनावली आपके यह गवाह है कि मैं अपने मन से मंतव्य नहीं, किसी प्रकार का कोई स्वार्थ भाव रख करके नहीं, स्वार्थ भाव का परम हित सरित धर्म नहीं भाई, अपर पीड़ा सम नहीं अधिमाई। मैं देश दुनिया का इस संसार छोड़ने से पहले ही यह ज्ञान से छोड़ करके जाना चाहता हूँ। यह ज्ञान से, हमारा ज्ञान से जो हमने तपस्या व अध्ययन से मस्तिष्क में जमा किया, यह ज्ञान से हमारा जो है देशवासियों का कल्याण हो। अमल करें, आरोग्यता और दीर्घावस्था और जीवात्मा का कल्याण करने के लिए संत प्रवचन भी करते हैं, और आयुर्वेद ज्ञान का प्रसारण करने के लिए जो है मैं आपको परमार्थ भाव से सेवा कर रहा हूँ। इसमें देखिए, रसेंद्र गुटिका रस। लोभी लंपट लालची से सावधान हो जाइए। धन कमाने की जो सेवा कर रहा है वो सेवा नहीं कर रहा है, उसकी ध्यान आपके पोल्ट्री पर है, जिसके कारण से नाना प्रकार का जो है अभी आधुनिक केमिकल युक्त औषधि चला करके ह्यूमनिटी पावर खत्म कर नाना प्रकार के रोगों से आपको प्रताड़ित कर देता है, और अल्प आयुवान हो जाते हैं और यथाशीघ्र इस संसार से चले जाते हैं। ऐसे सब आडंबर और पाखंडियों से सावधान रहें। सिंपल लिविंग, हाई थिंकिंग। इंटरव्यू में पढ़ते ही दैट इज डाउन इट्स फेयर नो फॉल। जो जितने नीचे है उसको गिरने का भय करने जो नहीं है। हमारे प्राचीन बुद्धिजीवी ज्ञानी ध्यानी वैद्यमनों ने ज्ञान शास्त्र में संकलित किया कि आने वाला जनरेशन इससे लाभ लेंगी, और आप आलस और लालच के शिकार होकर करके जाते हैं पखंडी के आडंबर और पूंजीपतियों के चक्कर में फंस कर करके अपने स्वास्थ्य के साथ खिलवाड़ करने के लिए। ऐसा भूल न करें। प्रकृति द्वारा बनाई गई यह तन है, सुरक्षित सुव्यवस्थित करने के लिए प्राकृतिक औषधि अर्थात आयुर्वेदिक औषधि का ही अमल करें। यह निर्दोष औषध होता है, इसमें साइड इफेक्ट नहीं होती है। अभी के विद्वान को यह चैलेंज दिया जाता है कि आप अपने प्राचीन बुद्धिजीवी ज्ञानी ध्यानी वैद्यगणों ने जो यह ज्ञान शास्त्र लिखा है, इसका एक शब्द आप काट करके दिखला दीजिए, आपकी योग्यता है तो एक शब्द भी आप नहीं काट सकते हैं। निष्कपट निश्चल भाव से यह शास्त्र को संकलित किया, हमारे स्वास्थ्य को सबल और दीर्घायुवान बनाने के लिए। रसेंद्र गुटिका से रुशोधित पारा, शुद्ध गंधक, अबरक भस्म, ताम्र भस्म, शुद्ध हरताल, लो भस्म, शुद्ध विष, शुद्ध मेनसिल, जवाखार, सजी, सुहागा, धतूरे की बीज और मरीच, इन सबको एक एक कर से लेकर एकत्र चूर्ण कर लेवें। फिर जयंती, चीता, मानकंद, घंटाकर्ण, जिमीकंद, ब्रह्मी, भांग, भंगरा, केसराज, भांगरे का भेद, अदरक और संभालू के पत्ते प्रत्येक के एक एक कर्स रस के साथ पृथक पृथक खरल करके मटर की बराबर गोलियां बना लेवें। इसकी एक एक गोली प्रतिदिन अदरक के रस के साथ सेवन करने से यह गुटिका 5 प्रकार की खांसी, 5 प्रकार के खांसी होते हैं, 5 प्रकार का खांसी, श्वास जो दम फूलता है, यक्षमा, प्योर दम्मा जो पीला पीला कब गिरता है और फेफड़ों में कोई शक्ति नहीं है, भगंदर, अग्निमांध, अग्नि एकदम बैठ गया है, आरुचि, शोथ, उदर रोग, पांडु, कमला आदि रोगों को शीघ्र नष्ट करता है। और यह गुटिका रसायन वीर्यवर्धक और बलवर्ण प्रदान करने वाला है। हे हमारे देश की प्यारी सज्जनों,
हमारे ऊपर हमारे बुजुर्गों ने यह ज्ञान रूपी अनमोल रतन दे करके कितार्थ कर दिया। हम लोगों के दीर्घ आयुवान, आरोग्यवान, निरोगवान रहने के लिए वह सभी अपना बल बुद्धि निस्वार्थ भाव से दे चुकी हैं। लेकिन हम लोग पाखंडियों के, दलालों के चक्कर, पूंजीपतियों के चक्कर में फंस करके अपने स्वास्थ्य के साथ खिलवाड़ कर रहे हैं, क्विक एक्शन लेने के लालच में भटक रहे हैं। यह मृग तृष्णा के पीछे भटकना बंद कर दीजिए। अब दूसरा बता रहे हैं, महोदधि रस, शुद्ध पारा, शुद्ध गंधक, लो भस्म, शुद्ध मीठा तेलिया, दारचीनी, ताम्र भस्म, भंग भस्म और अवरक भस्म प्रत्येक 1-1 तोला, और तेजपात, सोठ, मरीच, पीपल, नागरमोथा, बाइबड़ी, नाग केसर, रेणुका, छोटी इलायचिया और पिपला मूल, ये प्रत्येक औषधि 2-2 तोले लेकर के सबको एकत्र चूर्ण कर लेवें। फिर इस चूर्ण को गज पीपल के रस के साथ भावना देकर चने की बराबर गोलियां बना लेवें। इसमें से प्रतिदिन 1-1 गोली सेवन करने से खांसी, श्वास, अरस में बवासीर, भगंदर जो गुदा मार्ग में जो है घाव हो जाता है, भगंदर, हृदय शूल, पार्श्वशूल, कान के रोग, सिर संबंधी सब रोग, संघरणी, 8 प्रकार के उदर रोग, 20 प्रकार के परमेय और 4 प्रकार की पथरी जिसको कहते हैं ब्लड, कैसे पथरी बिना ऑपरेशन से होता नहीं है, ये गलत लिखा है, साबित कीजिएगा गलत है। किसी को योग्यता पूरे संसार में 4 प्रकार की पथरी दूर होती है। इस रस को सेवन करने से किसी प्रकार के अन्न पान, धूप सेवन, मार्ग श्रम और मैथुन आदि का परहेज नहीं करना चाहिए। एवं यथेच्छ आहार विहार करने वाला मनुष्य श्रवण की राशि के समान कांतिमान होता है। महोदधि रस लिख लीजिए, बढ़िया से अमल कीजिए। जो सज्जन को नहीं बना सकते हैं दवा, वो आप हमको कहेंगे, हम बना करके आपको दे देंगे। ज्ञान पूछेंगे, बनाने का विधि तो पूर्ण विस्तृत रूप से समझा देंगे कि शुद्ध पारा कैसे किया जाता है, शुद्ध गंधक कैसे, लो भस्म कैसे, शुद्ध मीठा तेलिया, दारचीनी, ताम्र भस्म, भंग भस्म और अबरक भस्म, 1-1 औषधि अनमोल है। यह जो है अमृत है, डायरेक्ट अमृत है, इसका सेवन करें। सद्गुरुवे नमः। तब जो है आपको बता रहे हैं, यह जो है अत्यंत, इस पर किसी प्रकार का कोई भी अविश्वास करने का कोई प्रश्न ही नहीं है। सद्गुरुवे नमः। नमस्कार। जय हिंद, जय भारत।